जगत जी कैसे हैं आप? आपको हम कुछ कहना चाहते हैं। जगत जी, क्या आप मुझसे प्यार करते हो? बताओ। मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ जगत जी, बट आपसे कहने में ना बहुत डर लगता है मुझे। पता नहीं आप क्या सोचोगे हम दोनों के बारे में, इसलिए मैं आपसे कुछ नहीं कहती। पर आप भी तो कभी समझ जाया करो मेरी आंखों देखकर, कि मेरी आंखें आपको ये नहीं बताती कि मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ। आई मिस यू।